हेलो गाइस, फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं और ये है 31 दिसंबर का सीन जो कि हम लोग पहुंच गए यहाँ पे। तो और बताओ आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, घर पे आ गई हूँ सही सलामत। और यहाँ का व्यू देखिए, ये बीच में जो दिख रहा है वो लेक है। और जैसे कि बिल्डिंग में फ्लोर होते हैं ना, वैसे ये जो हिली एरिया है ना वैसे फ्लोर है। एकदम टॉप पे हम लोग हैं, फिर नीचे भी और भी कैंपिंग लगा है। ये जो कैंपिंग हमारा ये है टॉप पे है, फिर नीचे भी लगा हुआ है सेकंड फ्लोर पे, फिर लास्ट ग्राउंड भी है जो एकदम लेक के पास में है। और ये हमारा अभी पूरा प्रॉपर हुआ नहीं है, टेंट वगैरह बना के। यहाँ पे झूले भी लगे हैं मस्त, मैं झूला भी झूल रही हूँ यहाँ पे। अरे वाह, अरे मैंने वीडियो चालू ही नहीं किया था। देखो अभी दोस्त मेरे हैं लोग और मुझे बोल रहे देखना गिर जाएगा, कमजोर है, ये है वो है। देखो अब वो आंटी मेरे को बच्चा बोली, वो भाभी बस में तो हो गई ना मैं बच्चा भी, अभी तो मैं झूल सकती हूँ। यहाँ से कितना अच्छा है। ये बहुत सारे कैंप लगे हुए हैं टेंट वाले। बहुत बहुत बरसों से मेरा ये सपना था, पूरा हो गया आज। कभी नहीं आई मैं ऐसे कैंप में। आप लोगों को कैसा लग रहा है बताना जरूर। मस्त है ना, ब्यूटीफुल। ये पूरा लेक साइड सब वही है, दिख रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक। ये सारे हमारे बस वाले। मेरे जुल्मी दोस्त लोग किधर गए? म्यूजिक डांस सब। हमारे टेंट बन रहे हैं अभी कंप्लीट नहीं है। अभी अंदर से व्यू क्या रहेगा दिखाऊंगी यहाँ पे। और यहाँ पे चाय नाश्ता के लिए भी सब रेडी हो गए हैं। यहाँ पे नीचे अच्छा गद्दा बिछाया हुआ है और छोटे छोटे एकदम ऐसा पूरा बड़े कम हाइट पे छोटे छोटे टेबल्स हैं। और ये हमारा नाश्ता, बिस्किट, भजिया, ये सब चाय गिराने वाले लोग इतना सारी चीज़ हम लोग खाने के लिए गए थे, लेकिन यहाँ पे लोग इतना खाने के लिए दे रहे थे। नाश्ता दिन में भी लाइट की कमी है थोड़ी, नहीं रहा था, तो हमारा धरा का धरा रह गया था। हम लोग जबरदस्ती पूरे ग्रुप में हम लोगों ने बांटा सेकेंड में। और सारे फैमिली वाले फ्रेंड्स ग्रुप सबका आया हुआ था और बहुत अच्छा लगा था। लग ही नहीं रहा था कि सब नए लोग हैं, एकदम सब फैमिली जैसी थी। बहुत अच्छा लगा था। और जो अरेंजमेंट थी कैंपिंग वालों को, उन लोग का भी बहुत अच्छा था। और ये हमें सिर्फ 3,500 में ही हो गया था पूरा कैंपिंग जो था। और भी एक्टिविटीज साथ में हुई थी, मैं आपको दूसरे ब्लॉग में जरूर दिखाऊंगी। ये ब्लॉग बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए मैंने आगे के लिए कंटिन्यू रखा है। बाद में मैं आप लोग को दिखाऊंगी, नेक्स्ट ब्लॉग में आएगा। इसको देखो, सब खा पी के ग्लास प्लेट सब खाली कर दिए। ये लोग तो दिख ही नहीं रहे। तुझे ही सिर्फ लिया है मैंने। और यहाँ पे डांस म्यूजिक सब हो रहा है, जो कि उसका वॉल्यूम मैंने म्यूट कर दिया है क्योंकि कॉपीराइट आ जाएगा। और यहाँ पे चिकन की भुजिंग होती है जो इतनी औसम थी, मैंने खाया एक प्लेट दबा के, बहुत अच्छा लगता है मुझे। और हम लोग बस में थे, 36 लोग थे बस में, और एक व्हीकल, एक 4 व्हीलर भी हुआ था। ये देखो, ये है भुजिंग, इतना टेस्टी था ना कि पूछो मत। और मैं यहाँ पे अपने आप को शूट करते हुए, पीछे पूरा जंगल जंगल पहाड़ है। यहाँ पे बोन फायर्स भी लगा हुआ था। यहाँ पे सारे बस वाले हैं जो कि सारे अच्छे फ्रेंड बन गए थे। बहुत अच्छा सपोर्ट भी सबका था, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि अननोन लोगों के साथ में है। वैसे हमारे 6-7 लोग तो हमारा ग्रुप का ही थे, लोग 6-7 लोग, और बाकी तो अननोन थे जो कि सब आए थे। नीचे के अलग ग्रुप्स हैं, कहीं और से आए होंगे। यहाँ पे भी कितना सुंदर सजा हुआ है। हम लोग का 3rd फ्लोर पे, मतलब ये है लेक के पास में है, फिर लेक के थोड़ा एक ऊपर है, फिर 3rd नंबर पे हमारा है ऊपर। कितना सुंदर है, बोले पिकनिक स्पॉट है। फर्स्ट टाइम आई हूँ मैं इस जगह पे। और ये जो पहाड़ है ना, यहाँ पे 6 महीने खेती और 6 महीने ये कैंपिंग का होता है। और यहाँ पे हम लोग म्यूजिकल चेयर खेल रहे हैं। यहाँ पे बच्चों का चल रहा है, फिर बड़ों का भी हुआ। जेंट्स लोगों ने नहीं किया, सारी लेडीज़ लोगों का हुआ। और यहाँ पे बच्चों को हो रहा है। फिर लास्ट 2 लोग बचे, एक जो वो बैठा है जेपी जो अरेंज करता है, उसका बेटा है, लेकिन वो परी है लड़की जिसका नाम था परी था, वो जीत गई।
और यहाँ पे हमारा हो रहा है, इधर दीपांजलि बैठी है, मैं बैठी हूँ, बाकी लोग भी बैठे हुए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा हो रहा है। मैं टॉप 6 में आ गई थी, बाद में मैं भी आउट हो गई। फिर लास्ट में 2 लोगों का मैं दिखाऊंगी कौन जीत गया था। और बहुत मज़ा आया। यहाँ पे मैंने म्यूज़िक बंद कर दिया है क्योंकि कॉपीराइट है, इसलिए म्यूज़िक के साथ में तो और भी अच्छा लगता है ब्लॉग, लेकिन मजबूरी है, नहीं डाल सकते ना, म्यूज़िक कॉपीराइट आता है। दूसरा म्यूज़िक मैं डाल दूँगी विदाउट कॉपीराइट वाला। और यहाँ पे मैं हूँ, अभी टॉप 6 में गई थी मैं। बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। रात को 31st जो नाइट था, सॉन्ग, गेम्स, खाने में, कोल्ड ड्रिंक्स, ये सब में मतलब चला गया, खाते पीते निकल गया, बहुत अच्छा। और फिर 12:30 बजे तक हम लोग सब कोई अपने अपने टेंट में चले गए थे सोने के लिए। और बहुत बहुत इन्जॉय किया, बहुत इन्जॉय किया, बहुत। अब मैं यहीं पे मैं हार जाती हूँ, अभी देख लेना आप। तो मैं निकल जाऊँगी, यहाँ पे आउट हो जाऊँगी, फिर बचेंगे 2 लोग। फिर 2 लोगों में से एक लेडी जीत गई, ये देखो मैं गई। अब ये बचे हैं 2 लोग, इसमें से देखो अब कौन सी विनर होगी, मैं बताती हूँ आपको। जो 1 पीस वाली है ना, वो विनर है। और जब वो विनर बन गई, उनके हस्बैंड ने उनको उठा लिया था खुशी से। और यहाँ पे डांस चल रहा है, यही दोनों हस्बैंड वाले बहुत अच्छा डांस कर रहे थे, बहुत अच्छे कपल थे। मैरिड लोग भी आए थे, बच्चों के साथ भी सब लोग आए थे। और यहाँ पे डांस हो रहा है। फिर अभी होगा डिनर। फिर डिनर में कुछ ही टाइम बाकी था, 12 क्रॉस करने में, 12 बजने में। तो फटाफट सब लोग ने डिनर किया। लड़की को जल्दी मिल गया, जल्दी मिलेगा, उसका फायदा उठा लिया। देखो मैं गुजराती कोणाला बेचारे को मिला नहीं है। किसी को खाना है? मिनी पापा अभी हमारा है, हम भी खाएंगे। ऊपर ही गिर रहा है। तो ऐसे हमने न्यू ईयर का वेलकम किया। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना। और नेक्स्ट वीडियो आएगा, अब बहुत कुछ बाकी है।